good morning dear learners. How are you all? I hope you all are fine and safe at your place. Welcome to your art and craft class. Okay, tell me which season is going on? Yes, rainy season. और rainy season में क्या होता है? बहुत ज़्यादा बारिश होती है. So today we are going to make a beautiful drawing related to rainy season. Now let's get started. For this we need white paper, or if you have your drawing pad you can use it. Pencil, sketch color, crayon colors, one square shape paper and glue. सबसे पहले हम clouds draw करेंगे. ठीक है, हम कर्व डालेंगे एक. ठीक है, फिर उस कर्व को ज्वाइन करते जाएंगे. वन मोर कर्व. यस, लाइक दिस. ओके, अब हम एक और क्लाउड ड्रॉ करेंगे क्योंकि स्काई में तो बहुत सारी क्लाउड्स होते हैं. यस, कर्व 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 और ये बन गया क्लाउड. ओके, one more cloud we will draw like this. Now tell me how many clouds are there? There are 3 clouds. Okay, उसके बाद हम बनाएंगे raindrops, है ना? बारिश आती है clouds में से, हम इस तरीके से raindrop बनाएंगे. ठीक है, oval shape में ऐसे. Now after that we will make water waves. जब पानी स्काई से नीचे गिरता है तो फिर वो कहाँ इकट्ठा हो जाता है? ग्राउंड में, है ना, जमीन के ऊपर. और अभी यहाँ पे बनाएंगे वाटर वेव्स. ओके, अब मुझे बताओ किस किस को बारिश अच्छी लगती है? सबको बारिश अच्छी लगती है. और अभी हम यहाँ पे एक गर्ल की पिक्चर ड्रॉ करेंगे सब. Tell me, what do we use in rainy season? Yes, we use umbrella. हम यहाँ पे umbrella ड्रॉ भी कर सकते हैं, बट हम पेपर का umbrella बनाएंगे, वो बहुत सुंदर लगेगा. अभी हम स्केच कलर लेंगे और उससे सारी ड्राइंग जो हमने की हुई है, क्लाउड्स, रेन ड्रॉप, गर्ल, यहाँ वाटर वेव्स, इन सबको आउटलाइन करेंगे. ओके, ठीक है. Now erase the extra lines and start coloring. ऑलमोस्ट कलरिंग हमारी फिनिश हो गई है. अम्ब्रेला बनाने के लिए हम एक स्क्वायर शेप का पेपर लेंगे. ठीक है, नाउ फोल्ड इट लाइक दिस. ओके, एक बार हम आगे की तरफ फोल्ड करेंगे और फिर हम उसको पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे. ठीक है, लाइक दिस. इस तरीके से हमारे पास फोल्ड बन जाएगा. अब हम यहाँ पे थोड़ा सा ग्लू अप्लाई करेंगे. हम थोड़ा सा ग्लू अप्लाई करेंगे और फिर इसको फोल्ड कर देंगे सेंटर से. अभी हम इसके नीचे वाली साइड यहाँ पे ग्लू लगाएंगे और इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे लाइक दिस. और फिर यहाँ से नीचे की तरफ
छाते की छड़ी बनाएंगे, अम्ब्रेला स्टिक। ठीक है, सो ये हमारी ड्राइंग रेडी है। यहाँ पे एक छोटी सी बोट भी ड्रॉ की है। ठीक है, बोट ड्रॉ करने के लिए आपको स्लिपिंग लाइन, 2 स्लैंटिंग लाइन डालनी है, अगेन स्लिपिंग लाइन, और यहाँ पे 1 ट्राइंगल ड्रॉ करना है। ठीक है, उसके बाद इसको कलर कर देना है। Now rainy season drawing is ready. Draw it and send it to your respective class groups. Thank you and have a nice day.